अगर आप अपने बच्चे को कफ सिरप देते हैं तो जरा रुको। हाल ही में कोल्ड ड्रिंक नामक एक सिरप की वजह से 20 बच्चों की मौत हो गई, जिनकी उम्र 5 साल से कम थी। टेस्ट में पता चला कि इस सिरप में डायथीन ग्लाइकोन नामक का एक जहरीला पदार्थ 48.6% मौजूद था, जबकि इसकी लिमिट सिर्फ 0.1% होनी चाहिए। यही केमिकल बच्चों की किडनी फेल करने की वजह बना। इसके बाद सरकार ने कंपनी का लाइसेंस रद्द किया और पंजाब में इसे बैन कर दिया। और सरकार की एडवाइजरी साफ कहती है कि 2 साल से छोटे बच्चों को कफ सिरप कभी मत दो और 2 साल से ऊपर वाले बच्चों को भी डॉक्टर की सलाह से दो। तो अभी घर में कफ सिरप है तो उसका ब्रांड और बैच नंबर चेक करो, क्योंकि एक छोटी सी लापरवाही एक जिंदगी की कीमत बन सकती है।